दोस्तों, मेरे पति ने मुझे सारी आजादी दे रखी है। अच्छा। खाना बनाने की आजादी, कपड़े धोने की आजादी, बर्तन धोने की आजादी, सफाई करने की आजादी। और इस चीज के लिए मुझे किसी की परमिशन की जरूरत नहीं होती। दोस्तों, वो मुझे कहीं घुमाने भी नहीं लेके जाते, क्योंकि उन्हें लगता है कि मैं बाहर जाके थक जाऊंगी। और ना ही मुझे खाना खिलाने लेके जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि कहीं मेरी सेहत ना खराब हो जाए। वो घर आने से पहले ही अपने दोस्तों के साथ ही सारी बातें कर लेते हैं, क्योंकि मैं घर पे थकी रहती हूँ ना। उन्हें मेरी सेहत की बहुत फिक्र है। वो घर आते हैं, खाना खाते हैं, मोबाइल चलाते हैं और सो जाते हैं। कितने प्यारे हैं बेचारे, कितनी फिक्र है उन्हें मेरी।